जब सर्दी, खांसी, गले में दर्द, छींकें और इम्यूनिटी की प्रॉब्लम्स परेशान करने लगे तो एक बहुत ही आसान और असरदार घरेलू उपाय मैंने अपनाया। जल्दी आराम देने के साथ यह शरीर को अंदर से मजबूत भी करता है। बनाने में बहुत आसान है और इसके सारे सामग्रियां आसानी से मिल जाती हैं। मैंने इसे खुद बहुत फायदेमंद पाया है इन मुश्किल दिनों में। और ये सिर्फ तब नहीं बल्कि सामान्य रूप से भी इम्यूनिटी को बेहतर बनाने के लिए लिया जा सकता है। यह शरीर को अंदर से मजबूत करता है। अब आपको दुकान से कोई दवाई खरीदने की जरूरत नहीं। ये पूरी तरह से केमिकल फ्री और प्रिजर्वेटिव्स फ्री है। इस तुलसी पाउडर के साथ मुझे एक शहद का बोतल भी मिला है। तो ये है एक ऑल इन वन सॉल्यूशन।